हेलो नमस्कार दोस्तों। मैं अमित गोस्वामी आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ। हम बात करने वाले हैं रेलवे एनटीपीसी 2024 और रेलवे एनटीपीसी 2024 का जो आपका एग्ज़ाम ये होने वाला है। इसके रिगार्डिंग किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपको कोई डाउट है, कोई समस्या है, तो आप बिल्कुल किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कोई भी आपका डाउट पूछ सकते हैं, आपको उसका जवाब दिया जाएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो आपका ग्रेजुएशन लेवल का जो 14 सितंबर को नोटिफिकेशन निकला है, उसमें 5 प्रकार की पोस्ट है और किन किन पोस्ट के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और किन किन पोस्ट के लिए आपका एप्टीट्यूड टेस्ट भी होगा। ये सारी जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे। कोई अगर आपको क्वेरी है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन का यहाँ पर मैंने ये खोला हुआ है, इसमें आप देख सकते हो 13.6 वाला जो पॉइंट है। 5 प्रकार की पोस्ट है ग्रेजुएशन लेवल का जो ये फॉर्म निकला है, जिसमें गुड्स ट्रेन मैनेजर ये लेवल 5 की पोस्ट है। जिसमें आपके जो CBT 1 है CBT 2 है वो तो सभी पोस्टों का सेम रहेगा, कॉमन रहेगा। अगर हम ट्रेन मैनेजर की बात करें, जो गुड्स ट्रेन मैनेजर होते हैं, उनके लिए आपको किसी भी टेस्ट की रिक्वायरमेंट नहीं है। CBT 1 देना है और CBT 2 देना है, उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हो जाएगा। सेकंड नंबर ये भी आपका लेवल 5 की जॉब है, सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट। इसके तो नाम में ही टाइपिस्ट है, तो इसमें आपको टाइपिंग स्किल टेस्ट देना होगा। तीसरे नंबर की पोस्ट लेवल 5 की है, इसमें जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट है, लेवल 5 है। इसमें भी आपको टाइपिंग टेस्ट देना है। ठीक है, यानी कि जिन जिन पोस्ट में टाइपिस्ट लिखा हुआ है उनमें आपको टाइपिंग टेस्ट देना पड़ेगा। फिर है चीफ कमर्शियल कम टिकट सुपरवाइजर, ये आपका इसके लिए भी CBT 1 2 तो सेम ही है सबके लिए, लेवल 6 की पोस्ट है और इसके लिए आपको ना ही तो कोई टाइपिंग टेस्ट है और ना ही आपका कोई एप्टीट्यूड टेस्ट है। अब बात करते हैं स्टेशन मास्टर की। इसमें दिमागी जो है रोल काफ़ी ज़्यादा रहता है, इसलिए इसमें कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट भी इन्होंने रखा है, टाइपिंग टेस्ट नहीं है। तो आपको ये चीज़ें यहाँ पर मुझे बतानी थी और हो सके आपके लिए ज़रूरी भी थी जाननी। तो स्टेशन मास्टर के लिए एप्टीट्यूड टेस्ट है, इसके बाद सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट और जूनियर अकाउंटेंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, इनके लिए आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट है। बाकी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल टेस्ट तो सभी पोस्ट के लिए होना ही है। तो ये चीज़ें थी। बाकी और भी जो नोटिफिकेशन के अंदर इम्पोर्टेंट बातें हैं आपके लिए जिनको जानना बहुत ज़रूरी है, वो वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताता रहूँगा। कुछ अलग से अगर आपको पूछना है कि मुझे मेरा तो ये डाउट है, तो वो भी आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और चैनल पर अगर आप नए हैं तो जुड़ सकते हैं NTPC की सभी जानकारी के लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू।